अस्सलाम वालेकुम। ये देखो हमने क्रैंक ग्राइंडर खोला हुआ है और इसकी रिपेयरिंग कर रहे हैं। ऑल टू जेड ही खोला है सारा। और ये सामान वगैरह अभी कुछ साफ़ किया और कुछ साफ़ कर रहे हैं हम। इसका कुछ चीज़ें नहीं डलने वाली हैं वगैरह इसके काफ़ी सामान जो है ना नया पड़ने वाला है। ये अभी साफ़ करने वाला है और ये हेड फेसर है। और हेड फेसर भी माशाल्लाह इंग्लैंड की है। ये देखिए सामने लिखा हुआ इंग्लैंड, स्टैम्प भी इंग्लैंड की लगी हुई है। और अभी इसका काम जो है वो जारी है। इसकी स्लैडें जो है ना फ्रंट पर उसकी शेपर करनी है, तो इंशाल्लाह वो नेक्स्ट वीडियो में हम दिखाएंगे।